तो फिर आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे इस बंदूक की, जिसके अंदर लाइट भी होती है, साउंड भी बजता है, कंपन भी होता है और 3 बैटरी लगती है और ये 3 साल के प्लस के बच्चों के लिए है। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और ये हमारे सामने इस तरीके की बंदूक है, जो आगे से यहाँ पर लाइट होती है और ये अंदर से घूमता है, इसमें भी लाइट होती है और पावर यहाँ पर डालने पड़ेंगे। चलो इसमें पावर डाल के देखते हैं। चलो पावर डाल दिया, अब चालू करके देखते हैं चलती भी है या नहीं। देख सकते हो भाई, ये तो बहुत अच्छी तरीके से चल रही है।